देखिए दोस्तों, जेट को शिप पे आसानी से उतारा जा सकता है लेकिन हेलीकॉप्टर को नहीं, क्योंकि हेलीकॉप्टर को उतारने के लिए स्टेबल और सख्त जमी चाहिए। चूंकि शिप तो पानी में बहुत हिलता रहता है। जिसे पहले हेलीकॉप्टर उतारा जाता था तो एक्सीडेंट हो जाया करता था, जिसे कम करने के लिए एक डिवाइस आया जिसका नाम हेलीकॉप्टर होल्ड डाउन है। जब दोस्तों हेलीकॉप्टर इस डिवाइस के ऊपर रहता है तब इस डिवाइस से एक तार निकालकर हेलीकॉप्टर में लगा दिया जाता है और ये हाइड्रोलिक प्रेशर से टाइट हो जाता है और ये धीरे धीरे हेलीकॉप्टर को लैंड करा देता है।